2008 में अमेरिका विटनेस अ सीवियर इकोनॉमिक क्राइसिस एंड देयर इज अ फंडामेंटल रूल ऑफ इकोनॉमिक क्राइसिस व्हेनेवर इकोनॉमिक क्राइसिस कम पीपल स्टॉप स्पेंडिंग बिकॉज दे स्टार्ट सेविंग फियरिंग अ बैड फ्यूचर बट इन दैट प्रोसेस दे मेक श्योर दैट बैड फ्यूचर विल कम. इकोनॉमी कैसे रन करता है? व्हेन डिमांड इज देयर, लेट्स से यू आर डिमांडिंग 40 पेंस एंड द सप्लाई इज ऑफ 20 पेंस, तो आई एम अ प्रोड्यूसर, इट विल सिग्नल मी आई कैन एस्टैब्लिश अ न्यू फैक्ट्री क्योंकि वहां पे डिमांड गैप है, आई कैन ब्रिज इट. अब इसे रिवर्स कर दो, देयर इज अ सप्लाई ऑफ 40 पेंस एंड डिमांड ऑफ 20 पेंस, वुड आई ओपन अ न्यू फैक्ट्री और क्लोज द एग्जिस्टिंग वन? क्लोज द एग्जिस्टिंग वन. So recently the Union Ministry of Earth Sciences. तो ये तो पहला पॉइंट हो गया prelims का कि who carry out expeditions? Ministry of Earth Sciences. This is the same ministry which deals with your IMD, Indian Meteorological Department, which talks about heat wave, cold wave, cyclones. तो ये थोड़ा पता होना चाहिए कौन इनकी जानकारी देता है. तो IMD gives information about heat waves, cold waves, cyclones, and it comes under Ministry of Earth Sciences. The majority of India's exploration of climate jo hote hain, basically are done by Ministry of Earth Sciences. Ministry of Science and Tech nahin, environment bhi nahin, Ministry of Earth Sciences. Toh ye thoda difference yaad rakhiyega. So basically, India's inaugural winter scientific mission to Himadri. Himadri kya hai? It's a research based on Arctic. The country's Arctic research station located in, jo bhi naam hai, Svalbard, Norway. Itna yaad rakhoge toh bhi kaafi hai. Svalbard, Norway, basically Svalbard is an island kind of thing there in the Arctic. आपको पता है, we divide the earth into three hemispheres. आपको पता होगा, we divide them into tropic, temperate, polar. ठीक है, frigid is a old name. Basically हम उसी लिए small करते थे वैसे, पर आज हम division जो करते हैं, older division है, frigid वाली है. अब जो division होता है वो generally आपका tropics, temperate and polar होता है. And आपको पता है सब ट्रॉपिकल सब टेम्परेट बहुत ड्रामे होते हैं. एनीवे, सो दिस एक्सपेडिशन बेसिकली एम्स टू ऑफ कोर्स अंडरस्टैंड आर्कटिक. देखिए, आर्कटिक इज अ फ्रेजाइल जोन, आर्कटिक इज मेल्टिंग स्लोली विद ग्लोबल वार्मिंग. आर्कटिक इज मेल्टिंग एंड द चांसेस इज इन द 20-30 इयर्स आर्कटिक विल बी आउट ऑफ आइस. द ओनली आइस दैट विल बी लेफ्ट इन अंटार्कटिक एंड हिमालयस. तो समटाइम हिमालयस इज आल्सो नोन एज द थर्ड पोल. यू हैव टू पोलर रीजन, द नॉर्थ पोल, द साउथ पोल, एंड द थर्ड पोल इज हिमालयस. So except Himalayas and Antarctic, there is very high chances in the upcoming 20 years, Arctic में बर्फ बचेगी नहीं. इसके एडवांटेज भी हैं, नुकसान भी हैं. नुकसान तो आपको समझ में आ रहा होगा, because the water level will rise, a lot of low-lying islands will be vanished, including around 50% of Bangladesh and around 30% of India's territory. India की territory है coast पे, 30% India की territory by 2050 chances हैं to go vanished. Same Bangladesh तो majority vanish हो जाएगा, because Bangladesh is a very low laying area. ठीक है, तो that is a concern. जो majority of islands हैं, they will vanish. जैसे I think Mauritius is about to vanish in 10 or 20 years. Mauritius के बाद बहुत कम समय बचा है, तो घूमाओ, जिसको भी जाना है, it is a time for you. Let's see what will happen there. तो you know, in this थोड़ा climate change का आपको पता ही होगा. Climate change में we have three dimensions. कौन कौन सी dimensions होती है? Adaptation, mitigation, and the last one is loss and damage. These are the three dimensions of climate change negotiations that take place at United Nations under the aegis of United Nations Environment Program, UNEP, which is basically very instrumental in organizing World Climate Conference. Three dimensions of climate change negotiations. Three dimensions of climate change negotiations. Pehla hai adaptation. What is adaptation? Adaptation maane adapting to whatever climate change has happened. Jitna ho chuka hai, uske accordingly mujhe adapt karna hai. Mitigation, that is preventing further climate change. And loss and damage means anyone who is a victim of climate change must be compensated. Clear tino dimension? And you have an agreement known as Paris Agreement.
विच विल एक्सपायर इन 2030. मैंने आपको बताया था देर आर फोर मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ल्ड कॉन्फ्रेंसेस, यू मस्ट नो देम इन डिटेल इवन फॉर प्रीलिम्स पर्पस. वन इज क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंसेस, जिसमें आपका मेन अग्रीमेंट है यूनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क ऑन क्लाइमेट चेंज UNFCCC. देन यू हैव डिजास्टर रिस्क रिडक्शन कॉन्फ्रेंस, जिसमें जो लेटेस्ट फ्रेमवर्क है उसका नाम है सेंडाई फ्रेमवर्क. तो क्लाइमेट चेंज में यू हैव पेरिस अग्रीमेंट, डिजास्टर में सेंडाई फ्रेमवर्क, डेवलपमेंट में यू हैव सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, एंड लास्ट है हैबिटेट कॉन्फ्रेंस. हैबिटेट, सस्टेनेबल हैबिटेट कॉन्फ्रेंस, जिसमें लास्ट हमने जो अडॉप्ट किया है वो है न्यू अर्बन एजेंडा. तो चार कॉन्फ्रेंस है, यू मस्ट नो देम इन डिटेल, उनके सारे पैरामीटर्स, कौन सा अग्रीमेंट साइन हुआ है, कौन सा नहीं हुआ है, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट व्हाट इज इंडियाज स्टैंड इन इट. चारों में आपको पता होना चाहिए इंडिया क्या कह रहा है. ठीक है, क्लियर. सो पेरिस और ये चारों अग्रीमेंट कब एक्सपायर होंगे, 2030. ऑल अग्रीमेंट्स आर साइंड फॉर 15 इयर्स, तो 2030 में फिर रीनेगोशिएशंस होंगे. पेरिस का सक्सेसर आएगा, सेंडाई का सक्सेसर आएगा, न्यू अर्बन एजेंडा का सक्सेसर आएगा. क्लियर है, प्लीज रिमेंबर दिस. सो पेरिस अग्रीमेंट याद रखना किस पे फोकस करता है, व्हाट इज द टारगेट इन पेरिस अग्रीमेंट, किसी को पता है? 1.5 इज द टारगेट इन पेरिस, मैक्सिमम 2 तो क्रिटिकल डेडलाइन है. अकॉर्डिंग टू व्हाट, अकॉर्डिंग टू अ रिपोर्ट नोन एज आईपीसीसी, इंटर गवर्नमेंटल पैनल ऑन क्लाइमेट चेंज, एस्टैब्लिश्ड अंडर यूनाइटेड नेशंस, आईपीसीसी. आईपीसीसी की रिपोर्ट कहती है इफ बाय 2050 वी डू नॉट रिड्यूस कार्बन डाइऑक्साइड इमिशन और ग्रीन हाउस गैस इमिशन टू हाफ, एंड बाय 2100 मतलब बाय द एंड ऑफ दिस सेंचुरी, इफ वी डोंट रिड्यूस कार्बन डाइऑक्साइड इमिशन टू जीरो और नेगेटिव. जीरो मतलब नो इमिशंस, नेगेटिव मतलब नॉट ओनली वी आर नॉट इमिटिंग, वी आर इवन फिक्सिंग कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम एटमोस्फेयर इन अर्थ, एग्जाम्पल फॉरेस्टेशन. बात समझ में आया? सो दिस इज अ डेडलाइन. तो 2 degree आप बोल रहे हैं दैट इज अ क्रिटिकल डेडलाइन. इफ ग्लोबल वार्मिंग गोज बियॉन्ड 2 degrees देन यू कैन नॉट ब्रिंग क्लाइमेट बैक. इसलिए टारगेट हमने क्या रखा हुआ है, और अब बैड न्यूज, 1 degree ऑलरेडी हो चुका है. तो हमारे पास मार्जिन कितना बचता है, सिर्फ 0.5 का मार्जिन है. और जिस तरह से अभी हालात चल रहे हैं ये अचीव नहीं होने वाला, और मुझे पूरा विश्वास है, मैंने आपको बताया जब हमारी होता ना पेपर में भी आपने देखा डिग्री सबने करी होगी, तो डिग्री में हम लास्ट के दिनों में पढ़ते हैं, इंसानों की आदत है, तो हम लास्ट के दिनों में कोशिश करेंगे. ठीक है, तो 1.5 मुझे उम्मीद है हम अचीव कर लेंगे, अभी नहीं कर सकते बिकॉज करंट टारगेट दैट इज गोइंग ऑन वो नहीं होने वाला. लेकिन देयर इज अ चांसेस दैट बाय 2050 वी मे बिकम अ बिट सीरियस. द चांसेस इज हम 1.5 से 2 के बीच में कहीं रुक ही जाएंगे. 2 तो होने नहीं देंगे, इतने बेवकूफ भी नहीं है. ठीक है, मिथेन वगैरह देखिए सारे होते हैं. कार्बन डाइऑक्साइड हम इसलिए कंसिडर करते हैं बिकॉज इट हैज अ लार्जेस्ट अमाउंट, अदरवाइज ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल मिथेन का ज्यादा होता है, पर मिथेन की क्वांटिटी कम है एटमोसफेयर में, इसलिए कार्बन डाइऑक्साइड कंसर्न बड़ा है. बात समझ में आई? इट्स वीक बट इट इज इन लार्जर क्वांटिटी, मिथेन इज स्ट्रॉन्गर बट इन स्मॉल क्वांटिटी. आपको पता होगा सबसे ज्यादा डेंजरस तो बादल होते हैं. आपको पता ग्लोबल वार्मिंग में सबसे बड़ा हिस्सा किसका है, क्लाउड्स का होता है. लेकिन क्लाउड्स को हम कंसिडर क्यों नहीं करते, जरूरत ही नहीं है, क्योंकि वो नेचुरल पार्ट ऑफ द वाटर साइकिल है. ठीक है, तो ऐसा भी होता है. तो हम फोकस कर रहे हैं मैन मेड पे, वी आर नॉट फोकसिंग ऑन नेचुरल ग्लोबल वार्मिंग फिनोमिनास, वी आर फोकसिंग ऑन मैन मेड. और ये सब रिसर्च कहाँ होगी, आर्कटिक में. क्लियर है, बिकॉज आर्कटिक में हम समझ सकते हैं कि हाउ द आइस इज मेल्टिंग. बाकी जगह तो आइस है ही नहीं, तो आर्कटिक में वी कैन अंडरस्टैंड हाउ द ग्लेशियर्स आर मेल्टिंग, हाउ फास्ट दे आर मेल्टिंग. Observer in Arctic Council. So there is a council of nations that governs Arctic region known as Arctic Council. India is not a member. Yaad rakhiye, India is not a member. India is only a observer in Arctic Council. All the Arctic countries are the member. Who are the Arctic countries? Canada, US, aapka Nordic countries, Russia. They all are the member of Arctic Council. ठीक है, प्लीज रिमेंबर दिस. ऑल्सो इंडियन गवर्नमेंट लॉन्च आर्कटिक पॉलिसी इन 2022. ऐसा हमने क्यों करा, बिकॉज चाइना केम विद आर्कटिक पॉलिसी, एंड आर्कटिक पॉलिसी ऑफ चाइना सेज दैट वी विल यूज आर्कटिक ओशियंस बिकॉज आइस इज मेल्टिंग,
इट विल बिकम नेविगेबल वेरी सून. अभी तो नेविगेबल नहीं है, बट सून इट इज अबाउट टू बिकम नेविगेबल. देन इट विल बी द शॉर्टेस्ट राउट कनेक्टिंग एशिया यूरोप एंड अमेरिका. अभी आपको एशिया यूरोप अमेरिका कनेक्ट करने के लिए दो आपके पास कनाल है, सुएज कनाल एंड पनामा कनाल. पनामा कनाल इन सेंट्रल अमेरिका एंड सुएज कनाल इन द इजिप्ट. तो यू हैव टू कनाल्स दैट कनेक्ट्स द इंटर कम्युनिकेशन, ट्रेड कम्युनिकेशन बिटवीन नेशंस. इवन आर्कटिक विल मेल्ट, देन यू हैव अ आर्कटिक सर्कल देयर, आर्कटिक ओशन, एंड यू कैन इजिली यूज इट फॉर ट्रेवल एंड इट इजिली कनेक्ट्स ऑल कॉन्टिनेंट विद द शॉर्टेस्ट राउट पॉसिबल. तो और हम तो आर्कटिक की तरफ है नहीं, वी आर ऑन द ट्रॉपिक साइड. तो चाइना ब्रॉट अ पॉलिसी दैट इट विल कंट्रोल आर्कटिक विद रशिया. आपको पता है होगा राइट नाउ रशिया चाइना पाकिस्तान एंड मिडल ईस्ट में अगर आप जाएंगे तो ईरान जॉर्डन एंड हमास दे आर ऑन द वन साइड. उनके खिलाफ कौन है? क्वाड नेशंस, यूएस इंडिया जापान ऑस्ट्रेलिया. मिडल ईस्ट में इजराइल सऊदी एंड गल्फ मोनार्कीज दे आर ऑन द अदर साइड. सो एक वॉर, एक कोल्ड वॉर टाइप ऑफ सिनेरियो चल रहा है इस वक्त. दिस इज एग्जैक्टली व्हाट यू यूज्ड टू विटनेस ड्यूरिंग कोल्ड वॉर पीरियड. देवर नेशंस फाइटिंग अंडर द कमांड ऑफ ब्लॉक्स. देवर टू ब्लॉक्स, नेटो एंड वॉर्सो. द वॉर्सो ब्लॉक वॉज ऑफ रशियन ब्लॉक, नेटो ब्लॉक वॉज ऑफ अमेरिकन ब्लॉक. इसी तरह से दो ब्लॉक बन गए अब. एक हमारे पास रशिया चाइना पाकिस्तान ब्लॉक और एक है इंडिया जापान ऑस्ट्रेलिया एंड यूएस ब्लॉक. क्लियर है? सो दैट ब्लॉक पर्टिकुलरली रशिया चाइना ब्लॉक दे वॉन्ट टू कैप्चर आर्कटिक एंड दे कैन बिकॉज दे आर फिजिकली प्रेजेंट इन आर्कटिक. हम फिजिकली प्रेजेंट नहीं है. अगर ऐसा होता है तो इट विल बी अ ट्रेड डेंजर फॉर इंडिया. इसलिए इंडिया लॉन्च्ड आर्कटिक पॉलिसी. रीजन क्लियर आर्कटिक पॉलिसी के? टू बेसिकली प्रिवेंट द डोमिनेशन ऑफ चाइना इन द आर्कटिक ओशियन. क्लियर? चलिए फाइन. नहीं क्यों कॉमन में आएगा, वो भी मेल्ट नहीं हुआ, हो सकता बाद में ट्रीटी साइन हो जाए. नहीं है अभी, नहीं है. That is what I am saying, अभी नहीं है, लेकिन somebody can establish. जब तक ट्रीटी नहीं है ओपन एरिया है. ट्रीटी आ जाएगी तो नहीं रहेगा, पर उसमें भी डोमिनेंस किसका आएगा? जैसे फॉर एग्जाम्पल सुएज कनाल पे ट्रीटी है that Suez canal shall not discriminate ships on the basis of flag. सुएज कनाल की जो ट्रीटी है वो कहती है कि सुएज कनाल से कोई भी शिप गुजर सकती है irrespective of their flag. But still Suez canal is controlled by Egypt. Egypt decide करता है. So same, if any country, particularly Russia, they are in the Arctic, if they establish control, basic it will be free for everyone. But nonetheless, they can control it. और ये हम नहीं चाहते. हाँ, वो ठीक, मैं पॉइंट आपका सही है, वही मैं कह रहा हूँ. वो कॉमन होगा लेकिन डोमिनेंस तो रहेगा. देखिए आप मान लेते सी जा रहा है, सी के पास आपकी ships तो हो सकती हैं, armed ships. रशिया का बॉर्डर वही है, रशिया कैन हैव न्यूक्लियर मिसाइल्स देयर प्रेजेंट. फ्री होने के बाद भी आप डरोगे वहां जाने से, जैसे अभी रिसेंट में हुआ सुएज कनाल के केस में. हमास लॉन्च अटैक ऑन इजराइल, इजराइल रिटेलिएटेड, लार्ज नंबर ऑफ फिलिस्तीनियन डाइड इन रिस्पॉन्स टू दैट. यहूदी रिबेल्स इन यमन, दे स्टार्टेड बॉम्बार्डिंग एनी शिप दैट गोज टूवर्ड इजराइल. इसलिए व्हाट हैपन, एवरीवन बायपास सुएज कनाल एंड गोइंग फ्रॉम केप ऑफ गुड होप, लॉन्गर राउट. दे आर बायपासिंग, दे आर गोइंग फ्रॉम अफ्रीका, जबकि सुएज कनाल तो फ्री है. तो कुछ चीजें प्रैक्टिकल होती है, कुछ चीजें ट्रीटी में होती है. ठीक है, तो दैट इज वी डोंट वांट. हम नहीं चाहते कि चाइना अपना वहां पे डोमिनेंस एस्टेब्लिश कर ले. इसलिए वी हैव ब्रॉट आर्कटिक पॉलिसी 2022. क्लियर टू एवरीवन? चलिए फाइन है. अब देखते हैं इंडिया अंटार्कटिक प्रोग्राम. सो वी हैव सीन आर्कटिक प्रोग्राम. आर्कटिक में कौन से दो मेन प्रोग्राम है? हिमाद्री एंड इंड आर्क. दीज आर टू मेन स्टेशन इन आपका आर्कटिक. अंटार्कटिक में यू ऑल्सो हैव सम स्टेशन, लेट्स सी. Also, it is governed by, of course, Ministry of Earth Sciences. The first research station is Dakshin Gangotri. So, Himadri is on Arctic side and Gangotri, Dakshin Gangotri is on. What is Dakshin Gangotri? Kaun si river hai? Nahin, ye toh theek hai. Ye naam, kaun si river hai Dakshin Gangotri? Haan, Godavari. That is known as South Ganga, basically.
दक्षिण गंगोत्री. सो एनीवे दिस इज द रिसर्च स्टेशन, बट नाउ रिमेंबर इट इज, ये पॉइंट याद रखना है, दैट दक्षिण गंगोत्री स्टेशन इज नाउ डीकमीशन, इट इज नो लॉन्गर फंक्शनिंग. सो वी हैव रिप्लेस्ड इट, वी हैव रिप्लेस्ड इट विद मैत्री एंड द वेरी रिसेंट आरती. सो नॉर्थ पोल में वी हैव टू रिसर्च स्टेशन, हिमाद्री एंड इंडार्क, और साउथ में वी हैव, और अंटार्कटिक में वी हैव मैत्री एंड भारती, क्योंकि आपका दक्षिण गंगोत्री हैज बीन डीकमीशन नाउ. पर्पस सेम है दोनों का, टू बेसिकली कैरी आउट साइंटिफिक रिसर्च. अब लेट्स सी व्हाट इज आर्कटिक काउंसिल. देखिए, दीज आर द नेशंस ऑफ आर्कटिक काउंसिल्स, दीज आर ऑब्जर्वर एंड द डार्क ब्लू आर मेंबर्स. दीज ऑल आर आर्कटिक नेशंस हु हैव बॉर्डर इन आर्कटिक्स. लुक एट यूएस, कनाडा, बिकॉज ये आपको पता होगा दिस रीजन इज अमेरिकाज प्रॉपर्टी, दैट वॉज गिवन बाय रशिया, कोई एंशियंट टाइम का ड्रामा है. ठीक है, रिमेनिंग आपको पता, दिस इज ग्रीनलैंड, प्रॉपर्टी ऑफ डेनमार्क, नॉर्डिक कंट्रीज मेजरली आप देख लीजिए, एंड द रशियन फेडरेशन इंक्लूडिंग सेंट्रल एशिया भी है इसमें, नहीं है सेंट्रल एशिया नहीं है. ठीक है, दीज आर द कंट्रीज विच आर द मेंबर ऑफ आर्कटिक एंड रिमेनिंग आर ऑब्जर्वर. बेसिकली इट वॉज एस्टैब्लिश इन 1996, आपको याद रखना है, इट वॉज एस्टैब्लिश इन 1990s. इट्स अ हाई लेवल इंटर गवर्नमेंटल फोरम टू जॉइंटली गवर्न आर्कटिक रीजन, दैट्स इट, क्लियर. इंडिया, प्लीज रिमेंबर, इंडिया इज जस्ट अ ऑब्जर्वर. सवाल बोर्ड टीटी मैंने आपको बता ही दिया, दिस टीटी वाज साइंड इन 1920 व्हिच रिकॉग्नाइज्ड दैट सवालबार्ड इज अ आइलैंड बिलोंगिंग टू नॉर्वे, बट देयर आर रेस्ट्रिक्शन टू नॉर्वे सॉवरेनिटी इन टर्म्स ऑफ इकोनॉमिक राइट्स एंड एक्सेस टू आर्चिपेलागोस रिसोर्सेज फॉर माइनिंग एंड फिशरीज. दीज आर ओपन टू एवरीवन. सो देयर इज अ, इट इज अ केस ऑफ लिमिटेड सॉवरेनिटी, नॉट एब्सोल्यूट सॉवरेनिटी. ठीक है, अंटार्कटिक ट्रीटी देख लेते जल्दी से. सो अंटार्कटिक ट्रीटी सिस्टम में यू हैव द अंटार्कटिक ट्रीटी व्हिच एस्टैब्लिश दैट अंटार्कटिक इज अ जॉइंट इनहेरिटेंस ऑफ ह्यूमैनिटी, इट शैल नॉट बी अ प्रॉपर्टी बाय, इट शैल नॉट बी क्लेम्ड एज अ प्रॉपर्टी बाय एनी नेशन, दैट इज व्हाट यू कॉल अंटार्कटिक ट्रीटी. फॉलोइंग दिस वी हैव न्यूमरस ट्रीटीज. फॉर द पर्पस ऑफ ट्रीटी, अंटार्कटिक इज डिफाइंड एज ऑल द लैंड एंड आइस 60 degrees south. From equator 60 degrees south, everything is Antarctic. So there is a clarity हो रही है. 60 degrees से नीचे जितना इलाका है वो सारा क्या कहलाएगा? Antarctic region. ठीक है? And it is free for everyone. Everyone has freedom for scientific investigation and this treaty bans any military activities. And its headquarter is in Argentina. ठीक है? That is what we have. Significance मैंने आपको बताई दिया, because China is escalating its investment in the Arctic. So basically India is trying to counter that Arctic development. This is what I told you. As the ice is melting in the Arctic region, the Arctic Ocean will become navigable very soon. And when it will happen, it will provide the shortest route. That's why there is a huge interest among the shipping companies as well as nation. And it is likely to bypass Suez Canal and Panama Canal. So that is what we know. This is also a reason we want to establish there. And another reason I told you, climate change. Because Arctic is melting, so it provides a very good study of climate change. How the ice is melting, what we can do, whatever dramas are there. India ke liye is even more advantageous because it is similar to Himalayan systems. So by studying Arctic, we can also understand how it will impact, how the global warming will impact even the Himalayan region. So India ke liye is even of more significance, not only for Arctic or climate change, but also to understand the impact on Himalayan ecosystem. ठीक है? उसके लिए कोई action क्यों नहीं लिया government ने? मुझे इतना idea नहीं है. अगर बहुत से इलाके हैं जो आपके submerged होने ही होने हैं, कितना submerged होने वो वक्त बताएगा. ठीक है? इसीलिए we are talking about loss and damage fund. वो fund अभी agree नहीं हुआ है, तो I hope हो जाएगा. 2025 तक हम कर लेंगे, कोई इशू नहीं है. 50 तक भी कर सकते हैं, क्या पता 21 में भी कर लें, क्या पता. पर जैसे वो अग्रीमेंट आएगा तो देयर विल बी समथिंग. एनीवे, चलिए नेक्स्ट देखते हैं. तो द नेक्स्ट न्यूज इज रजिस्ट्रेशन ऑफ बर्थ एंड डेथ अमेंडमेंट एक्ट 2023. इट वॉज इन न्यूज रिसेंटली बिकॉज मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स हैज मेड रूल्स अंडर न्यू रूल्स इन बर्थ सर्टिफिकेट. पहला नंबर तो बर्थ सर्टिफिकेट हैज बीन मेड कंपलसरी नाउ.
from October 2023, birth certificate is a compulsory document for every service, including your Aadhaar card, PAN card, whatever. You need a birth certificate. Most important, why it is was in news, because pehli baar we are going to record religion of parents. Pehle kya hota tha? You need to record generally the parents is Hindus or jo bhi religion ko follow karte hain. Now the religion of all the three people will be recorded separately. Father's religion, mother's religion and the kids' religion. Tino ke religion separately record honge. So there has been apprehension over it. It could become a tool for the government to identify people later. Particularly the case of love jihad. So pehle kya hota tha? All you have to do is general guideline. Ki bhai kids hai, Hindu community se belong karta hai. पेरेंट्स का रिकॉर्ड नहीं होता था प्रॉपर कि मदर का क्या है फादर का क्या है. नाउ एवरीवन्स रिलीजन विल बी सेपरेटली रिकॉर्डेड सो गवर्नमेंट कैन आइडेंटिफाई पीपल व्हेनेवर दे नीड. सो देयर इज अ फियर इट मे यूज लेटर व्हेन एनआरआईसी विल हैपन. फियर समझ में आया क्या है? फियर ये है कि ये जो प्रोविजन है सेपरेट रिकॉर्डिंग ऑफ रिलीजन्स इट मे बी यूज्ड. वी आर नॉट क्लियर येट बट इट मे बी यूज्ड लेटर व्हेन एनआरआईसी विल हैपन. सबके रिलीजन रिकॉर्ड हो जाएंगे. देन व्हेन एनआरसी विल हैपन देन यू कुड नॉट क्लेम चेंज ऑफ रिलीजन. अपनी मर्जी से चेंज नहीं करोगे. ये दिस इज हाउ द गेम्स आर प्लेड. पहले अभी तो नाइविटी में आप लोग सच लिख दोगे कि आई बिलोंग टू दिस आई बिलोंग टू दैट. व्हेन एनआरआईसी विल हैपन एंड सम ऑफ यू विल नॉट बी इन द एनआरआईसी देन यू विल ट्राई टू क्लेम रिलीजन. वो नहीं हो पाएगा. जैसे मान लेते हैं यू रिकॉर्डेड दैट यू आर अ मुस्लिम इन द बर्थ सर्टिफिकेट रिकॉर्ड हो गया. Government has a central server. It has been made now. And NRIC mein you are left out. Say for example, you are a Muslim. You claimed yourself as a Muslim during birth certificate. तो आपको idea नहीं है सब होने वाला है. Future में जब NRIC होगा और आपको निकाल दिया जाएगा, तब आप claim नहीं कर पाओगे कि मैं हिंदू हूँ, बांग्लादेश से आया हूँ. बात समझ में? तो there is a apprehension. हम clearly नहीं कह सकते हैं, but there is a apprehension right now. Secularism का मुझे नहीं पता. मुझे तो लगा मर चुका है वो. ठीक है. हाँ, एक और चीज है यहाँ पे कि there is a criticism which is being seen good also कि इसे liberal provision भी देखा जा रहा है कि parents may have a different religion, child may have a different religion. पर एक और चीज है जो आपने सही बोला. What is religion? It's a consciousness given to a kid. आप religion चुनते नहीं है, आपको दिया जाता है. ideology एक लौती चीज है जो आप चुनते हैं. You can choose ideology, liberal, leftist, जो बनना है. You can choose it over time. Religion, gender, not sex, gender, class, these all things are given to you the second you are born. So ये criticism है, पर इसका हम कुछ नहीं कर सकते. जब 18 के हो जाओगे तो बदल लेना. पर birth certificate में record हो जाएगा. यही तो problem है कि पहला तो कोई भी कुछ भी बोल सकता है, पर लोगों को पता भी होना चाहिए कि कुछ भी बोलना है. सॉरी नहीं आप. हाँ, गवर्नमेंट रिकॉर्ड्स का इश्यू है. गवर्नमेंट एक चीज याद रखना, आपके कहने पे नहीं चलती. सरकार केवल पेपर देखता है. अगर पेपर में हिंदू लिखा है तो आप मुस्लिम क्लेम नहीं कर पाओगे. अब इमेजिन योर पेरेंट्स हैव रिटन दैट मदर इज मुस्लिम फादर इज हिंदू, घर वापसी करवाई गई है. ठीक है. एंड द किड इज समवेयर बिटवीन, पता नहीं क्या है. सो प्रॉब्लम इज दैट इफ इन लेटर स्टेज यू ट्राई टू कन्वर्ट, it will become hard to claim. क्योंकि हमने NRC पढ़ा है. I hope you remember, we have discussed multiple time. पहले NPR होगा जो हो रहा है. NPR से बनेगा NRIC, जिसमें हर नागरिक से पूछा जाएगा please tell your religion, please tell your nationality, prove your nationality. Then you have to prove it. If you are in NRC, fine. If you are not, then you have a tool known as Citizenship Amendment Act 2019. Except Muslims, people can claim. और जो नए रूल्स हमने डिस्कस किए थे डिटेल में, इफ यू रिमेम्बर, वन ऑफ द करंट अफेयर्स में, दैट रूल सेज दैट द सर्टिफिकेट ऑफ रिलीजन राइट नाउ कैन बी इशूड बाय इवन प्रीस्ट्स. सरकार इशू नहीं करेगी. तो इवन पंडित जो आपके मंदिरों में बैठे हैं, वो आपको सर्टिफिकेट ऑफ रिलीजन इशू कर सकते हैं. ठीक है. हाँ, तो ऐसा ही कुछ है. अब इससे बचने के लिए ये लाएगा, क्योंकि आप तो देखिए किसी पंडित आपका दोस्त हो सकता है, आप करवा लोगे काम. ठीक है. साथ में बैठ के आप गांजा फूकते हो तो करवा ही लोगे. ठीक है. बट इश्यू कहाँ आएगा? इफ योर रिलीजन इज रिकॉर्डेड बिफोर, बिकॉज इट इज रिकॉर्डेड हियर,
then you would not be able to claim change later. So this is one apprehension. मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, it's just an apprehension. We don't know it will be used or not, but there is an apprehension. तो देखते हैं क्या होता है आगे. जल्दी से let us see the amendment. As I told you, this require recording of parents' religious affiliation during birth registration. What is the constitutional provision regarding birth and death? It falls under. You have 7 schedule in which you have 3 lists: union, state, and concurrent. Union pe only union can make laws. State pe only state can make laws. Concurrent mein both can make laws. But if parliament makes a law, it has prevalence over state laws, except if the state law is signed by president. मैं फिर रिपीट करता हूं, under concurrent list the union laws have preference over state laws, but in case of state laws, if they are signed by the president of India rather than governor, then for that state the state law prevails over union law. That is your concurrent list. So the birth and death falls under concurrent list. So both have the power. Exercising this power, Parliament of India has passed Registration of Births and Deaths Act 1969. It provides the Registrar General of Birth and Death, plus that same Registrar General will act as the Registrar of National Register of Citizens. Same व्यक्ति will act as a birth and death register as well as he will act as a NRC register. इसलिए link बनाया जा रहा है. Clear है? आगे देखते हैं. What is the provision of amendment? Let's quickly look at them. पहला, it provides a centralized national birth and database. अभी क्या है? It is largely not centralized. It is largely decentralized. और हर state में it is not compulsory to. हाँ यस, कॉन्स्टिट्यूशनली सिख आर कंसीडर्ड एज अ पार्ट ऑफ हिंदू कम्युनिटी. सिख, जैन, बुद्धिस्ट आर कंसीडर्ड एज अ पार्ट ऑफ हिंदू कम्युनिटी. पर्टिकुलरली आपका जो हिंदू मैरिज सक्सेशन इनहेरिटेंस लॉज है, दे कवर देम, दे आर सीन एज अ सबसेट. फाइन, सो फर्स्ट पॉइंट इज दैट दे विल बी अ सेंट्रलाइज्ड डेटाबेस. इट इज बीइंग मेड एंड आई बिलीव इट विल बी इम्प्लीमेंटेड सून. प्लस दिस डेटाबेस विल बी यूज्ड फॉर अपडेशन. ये इशू बनाया जा रहा है, दैट योर रिलीजन विल बी रिकॉर्डेड सेपरेटली, मदर्स, फादर, किड्स, एंड देन दे विल, दैट डेटाबेस विल बी यूज्ड फॉर अपडेशन ऑफ एनपीआर. में आप फेक क्लेम नहीं कर पाओगे. एनपीआर तो आपको पता है पॉलिटिकल टूल है, तो यू कैन क्लेम इट. एनपीआर में नथिंग इज वेरीफाइड. एनपीआर में यू कैन क्लेम इट. हाउ विल इट बी वेरीफाइड? इट विल बी वेरीफाइड फ्रॉम द बर्थ सर्टिफिकेट ऑफ द किड. यू क्लेम इन एनपीआर दैट आई एम अ हिंदू. And NPR, of course, they will verify it through the central database. And that central database, mein you have already proclaimed you are a Muslim. Then you will be thrown out of NPR. I mean, NPR mein to rahoge. Later, it can create a problem. Fake documentation, fake proof ke case mein. Okay, please remember, this database will be used for updation of every system, including NPR, electoral roll, Aadhaar card, ration card. Sab kuch isse update kiya jayega. Means every document now will contain your religious standards. अभी हर document में religion नहीं होता है, किसी में नहीं होता मेरे ख्याल में. किस में होता है? किसी में नहीं होता. But now every document will have attached file which will include your religion. ठीक है? Next. Plus it is now obligatory. ये भी बड़ा change है. Right now it is not compulsory in every state. हर स्टेट का अपना हिसाब किताब है. सम स्टेट में इट इज कंपलसरी टू रजिस्टर बर्थ एंड डेथ, सम स्टेट में इट इज ऑप्शनल टू रजिस्टर. बट अंडर दिस अमेंडमेंट नाउ इट इज कंपलसरी फॉर एवरी स्टेट टू कंपलसरली रजिस्टर एवरी बर्थ एंड एवरी डेथ. टू सम, इफ यू रिमूव द एप्रीहेंशन, इट्स अ गुड प्रोविजन. अभी क्या होता है, प्रॉपर रिकॉर्ड पता नहीं लगता. बहुत से लोग मर चुके हैं लेकिन वो वोट डालने आते हैं. ठीक है, इट हैपेंस अ लॉट ऑफ टाइम. दे आर डेड पर फिर भी वो वोट डालने आ रहे हैं. तो इसलिए, बिकॉज अपडेशन नहीं होता. सेम मैरिज का इशू आता है, मैरिज भी ज्यादातर रजिस्टर्ड नहीं होती है, बिकॉज इट्स नॉट कंपलसरी टू रजिस्टर मैरिजेस. तो दीज आर समथिंग व्हिच मस्ट बी मेड कंपलसरी सो दैट वी कैन अवॉइड डुप्लीकेशन ऑफ रिकॉर्ड्स.
वी कैन अवॉइड रिडंडेंट प्रोविजंस देयर. क्लियर है? तो इफ यू रिमूव द एप्रिहेंशन, अच्छा प्रोविजन है. नेक्स्ट, ये तो पता ही है पर ये थोड़ा सा क्रिटिसिज्म हो रहा है. Because it says that digital birth certificate must be issued, मतलब you must compulsorily register birth and death if you have to take any government service, education or whatever you want to do, you must compulsorily register birth. In that, you must compulsorily register religion of parents individually plus the kid, and you will be issued a digital birth certificate which is compulsory for basically everything. It violates right to education. It violates right to health. Most important, it violates right to education, because right to education law says that no student can be denied admission for the requirements of documents. आरटी क्लियर शब्दों में कहता है कि किसी भी बच्चे को आप मना नहीं कर सकते एडमिशन के लिए अगर उस पर डॉक्यूमेंट्स नहीं है. ऐसा हमने क्यों करा? Primarily because large number of Indians even today does not have birth certificate. आपकी generation, my generation में तो है, हमसे previous वाली में 90 पे नहीं होगा, वो भी issue नहीं है. Problem ये है, majority of migrant labor find it very hard to have documents because they do not have one place of living. For example, the tribes like Banjare, these tribes move everywhere. They don't have a fixed place which they can claim as residence address, and that's why they find it virtually very hard to get documents. The advantage kya hai? You may be a laborer, you may be living in Mumbai, for example, you came to Delhi for working, so you don't have to leave your kid in Mumbai. You can bring your kid in Delhi and get enroll that kid in any government school. No government school can deny admission if you don't have document. एंड समझ में, हमने क्यों करा? देखिए, किसी को एक्स्ट्रा एजुकेशन देने से हमारा कुछ नहीं जाने वाला. मान लेते हैं देश हम बांग्लादेशी इमिग्रेंट, उसे कंपल्सरली सरकारी स्कूल में पढ़ाया जा रहा है क्योंकि है प्रोविजन, तो हमारा कुछ घिसेगा नहीं इसमें. अगर हम उसे एजुकेशन दे भी देते हैं तो क्या बुरा जाएगा? पहला नंबर, दैट पर्सन विल गेट लिटरेट. सेकेंड थिंग, आई टोल्ड यू, एजुकेशन इज अ टूल टू कंट्रोल माइंड्स, सो वी कैन कंट्रोल दैट किड. He may be born Bangladeshi but will become Indian after Indian education system. He will know about India's history better than Bangladesh's history. Is this the baat hai, to why should we care? Could be. We don't have guarantee. But that is what I'm saying. It's apprehension. That is the point we are saying, na? Ki bhai, religion is a state of mind. I can change it. तो यू कैन, ब्यूरोक्रेसी का आपको आइडिया नहीं है. ब्यूरोक्रेसी केवल डॉक्यूमेंट देखता है, उनको कोई फर्क नहीं. बट यू क्लेम, यू माई क्लेम दैट माई मेंटल स्टेट इज डिफरेंट, नाउ आई वॉन्ट टू बेसिकली फॉलो सिखिज्म, आई एम नो लॉन्गर इंटरेस्टेड इन हिंदुइज्म. अब स्टेट बोलेगा सर्टिफिकेट है तुम्हारे पास कोई? ठीक है, उनको परवाह नहीं है. देखिए, ब्यूरोक्रेसी रन्स ऑन डॉक्यूमेंट्स ओनली, दे डोंट केयर व्हाट यू सेज. एंड ये तो पॉइंट है, रिलीजन इज अ स्टेट ऑफ माइंड. It is what you believe in. You can believe in any garbage you believe. कुछ भी कर लो. इस्लाम बहुत पढ़े, इतने सारे कचरा है, कुछ भी पिक कर लो. ठीक है, सो दैट इज अ प्रॉब्लम. समझ रहे हो? दिस इज एप्रीहेंशंस. वी हैव नो आइडिया वेदर इट मे बी यूज और नॉट, पर एप्रीहेंशन है फिलहाल. लेट्स सी, आई होप ना हो तो बढ़िया है. जब चैलेंज करेगा कोई तब बोलेगा ना. अरे भाई, कोई बताओ तो सुप्रीम कोर्ट जाके कि ऐसा कुछ हो रहा है. उनका काम है जस्टिस देना, पर उसके लिए आपको जस्टिस मांगना पड़ेगा. ठीक है, क्या चीज? सॉरी, हाँ हाँ, नहीं उनका इशू नहीं था उसमें. हाँ, अब आपको नहीं करना पड़ेगा, आपका तो हो गया जो भी काम है. आप तो एनपीआर में प्रूफ करना जो करना है. ठीक है, जो नए बच्चे हैं उनके केस में रिकॉर्डेड हो रहा है. आपका तो एनआरआईसी में आपसे पूछा जाएगा कि निकालो बेटा डॉक्यूमेंट्स, कहाँ से आयो तुम, पता लगाए. उसमें नहीं होगा. ठीक है, चलिए फाइन. लास्ट पॉइंट मैंने आपको बता ही दिया था, दैट पेरेंट्स एंड चाइल्ड्स एवरीवन रिलीजन विल बी रिकॉर्डेड. नाउ लेट्स सी व्हाट हैपेंस. एनालिसिस, जैसे मैंने आपको बता ही दिया, पहले भी मैंने वो कई बार बताया, दैट 1000 डेज 80% ऑफ ब्रेन डेवलपमेंट ऑफ अ चाइल्ड हैपेंस विद इन 1000 डेज. दैट इज व्हाट आई टोल्ड यू, न्यूट्रिशन फ्रॉम द थर्ड ट्राइमेस्टर to the 1000 days. Whatever nutrition a kid receives in this period
reflects entire life. And how we can know this? We can know this in terms of height and weight criteria. Height is seen as a criteria of nutrition. A better nutrition chances, genetics apart, with better nutrition chances is the height will be good. So that is indirect parameter. कोई direct parameter नहीं होता है. But this is the most critical period. और हम सबको पता है इसी इन्हीं years में you are given a language, you are given a culture, you are given values. Everything is given when you are born. Nothing you take. Everything is given except ideology. Ideology is one thing that you consciously choose. When you go to schools, colleges, then you consciously choose which one you like. Liberal, socialist, whatever drama is there. Okay? So, as I told you, it can be used to find the case of love, jihad, and whatever angles are involved. Most important, it is a violation of right to. This is a sort of important concern. You are making a document compulsory. जबकि education में हमने बोला हुआ है that no documents are compulsory. Even if you have no document, no school can deny admission to a kid. That is the right of education everyone has. ठीक है? So these are some criticism points. Let's see what happens next. Imported inflation. Economics में, prelims में, UPSC ask terms and current affairs terms they often ask. सिंपल टर्म पूछ लेंगे विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट रिप्रेजेंट दिस जो भी दिस होगा तो दे कैन आस्क विच ऑफ द फॉलोइंग टर्म रिप्रेजेंट इंपोर्टेड इन्फ्लेशन सो इकोनॉमिक्स प्रीलिम्स व्हेनेवर यू आर स्टडीइंग द नॉर्मल सिलेबस ओनली अंडरस्टैंड व्हाट इट इज हर टर्म का मतलब आपको पता होना चाहिए इन अ लेमन्स लैंग्वेज मतलब इफ यू कैन एक्सप्लेन दैट टर्म टू अ फिफ्थ क्लास स्टूडेंट तो समझ लो आपको पता है वो टर्म टेक्निकलिटी नहीं वेरी लेमन ओके यूपीएससी चेंज लैंग्वेजेस एंड इफ यू नो द लेमन अंडरस्टैंडिंग देन यू कैन इजिली लिंक द लैंग्वेज क्लियर है और हमेशा टर्म्स का मतलब आपको पता होना चाहिए हर टर्म का नो द डेफिनेशन द मीनिंग बाय हार्ट एंड देन अंडरस्टैंड हाउ टू लिंक ईच ऑफ देम विद ईच अदर हाउ टू लिंक डिक्लाइन ऑफ रिपो विद एक्सपोर्ट इम्पोर्ट करेंसी चेंज आपका इकोनॉमिक आउटपुट डिमांड सप्लाई इन्फ्लेशन Understand to link all of them. That is UPSC prelims economics. Clear? अब देख लेते हैं. Imported inflation. It's a term that is being used nowadays in current affairs a lot because Asian Development Bank. It has highlighted that India is likely to face imported inflation and a depreciation of rupee. आपने देखा होगा. It is beyond 80s. ठीक है. And it is likely to test the 100 mark. I hope I'm audible now, online people. Yes, sir. चलिए fine है. So आपका imported inflation को हम discuss कर रहे थे. Imported inflation because according to Asian Development Bank, India is likely to witness. Prelims के लिए सिर्फ आपको याद रखना है what is imported inflation and what are the factor leading to imported inflation. That's it. बाकी जितने drama हैं वो सारा mains का है. Basically, imported inflation refers to increase in domestic prices of goods and services caused by rising cost of imported inputs or finished product. So means it is an inflation caused by imported items. Whether it is crude oil or whatever. India is more drama. Because as I told you, 85% of India's energy needs are met by imported crude. So the Hamas war is going on and now Israel-Iran war is going on. All this drama is going on. Isse nuksan kya hoga? The shipment of oil will become even more costly because in the war fears, every nation will start holding oils. They will start holding. Who knows kitna lamba drama chalne wala hai. So the prices will increase and India mein 85% is imported. So iska matlab your petrol vehicles, your diesel cars, whatever you drive is will become costly. And other price wo kam nahi hoga, tension na lo. ठीक है सो बेसिकली सरकार को भी खर्चा करना होता ना यार समझा करो तुम इतना बढ़िया हमने संसद बनाई तुम्हें पसंद नहीं आई हाँ पता है मुझे हमारा आई थिंक 60% हम टैक्स पे करते हैं ऑयल वगैरह में 60% जो हम रिटेल में लेते हैं ठीक है सरकार को पैसा चाहिए बहुत सारा यार MLA भी खरीदने तो इलेक्शन होने वाले टेंशन लेते हो तीन चार MP तो हमें भी खरीदने हैं चलिए क्लियर है दिस मच सो द इंपोर्टेड ऑयल अब ऑयल का सीन क्या है रिमेंबर 1 rupee राइज इन पेट्रोल डीजल ऑटोमेटिकली लीड टू एटलीस्ट 10 to 20 rupees राइज इन फूड कमोडिटीज बिकॉज इंडिया में एक छोटी सी प्रॉब्लम है जो बहुत ज्यादा बड़ी बन जाती है
majority of transportation of goods takes place through roads, which is the costliest way of transporting things. The cheapest way is waterways. But India does not have well-developed waterways. Second cheapest mechanism is railways. Airways, kisne bola? Airways is the costly. Airways ko bhuli jao. So the cheapest is waterways, second cheap, railways, and the costliest among three is roadways. And majority of our freight goes through roadways. And this is a big problem. So the rise in petrol diesel price directly impact that. Even in railways, it will impact because railways runs on electricity. And majority of electricity generation even today is done by coal and oil and gases. Abhi bhi majority electricity hum kaise paida kar rahe hain? Coal, oil and gases. That is why please remember, electric cars are not environment friendly. वो केवल बोलने को है. Right now, electric cars pollute more than normal diesel and normal petrol diesel cars. उससे ज्यादा pollution करती हैं वो. क्यों करती हैं? Because they use electricity and electricity we do not generate from renewable sources. जिस दिन electricity renewable हो जाएगी, तब cars non-polluting होगी. उससे भी ज्यादा electric cars are heavy. And because of this, the wear tear of the tires is more than electric cars. So their rubber pollution is even more than normal vehicles. Plus, disposal of lithium batteries. When the car, 80% of car cost, electric car cost, jo hoti hai, car ya bike cost, jo bhi hai, wo battery ki hoti hai. वो न्यूक्लियर स्टेज तो पता नहीं है, शायद हो भी जाए, पर और भी पॉल्यूशन सोर्सेज है. एक तो देखिए, लिथियम आयन बैटरी को डिस्पोज करना भी बहुत मुश्किल काम है. It's very, very polluting. So right now, electric cars, if you look at different parameters, it is highly polluting. Very highly polluting. But why we are pushing it? Because it's a future transport. Future mein, when majority of electricity we will generate from non-fossil fuel, tab aap keh sakte hain, car will become better than electric, and, oh, sorry, aapka, what do you call that? Petrol and diesel vehicle. But abhi to hum petrol diesel pe hain, and majority of it is imported. इसलिए एशियन डेवलपमेंट बैंक इज सेइंग इंडिया इज लाइकली टू विटनेस इंपोर्टेड इन्फ्लेशन. क्लियर रीजंस. अब एक और चीज आती है, इन्फ्लेशन. आप सब समझते होंगे इन्फ्लेशन मींस टू थिंग्स. पहला, राइज इन द प्राइसेस ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, और डिक्लाइनिंग परचेजिंग पावर ऑफ मनी. बोथ दीज थिंग्स मींस इन्फ्लेशन. और जनरल रूल ऑफ इन्फ्लेशन इज व्हेनेवर डिमांड इज मोर देन सप्लाई. As long as this relations hold true, there will be inflation. अब चाहे demand बढ़े या घटे, supply बढ़े या घटे, कोई भी statement UPSC में आए, all you have to see is क्या demand supply से ज्यादा है. If this is the relation, then inflation is always the answer. अब कितना होगा वो depend करता है what is the distance between them. Say for example, you are demanding 40 pence and there is a market supply of 20 pence. There is a distance of 20 pence. Demand increase to 60 pence. So inflation will increase. Clear? Hai? The larger the distance between demand and supply, the more is the inflation. As long as this relation is there, inflation is always the answer. Ab chahe demand bade ya ghate, supply bade ya ghate. This is what it has been, what is India experiencing since Corona lockdown. Corona lockdown ke karan se kya hua? Demand ghati. Because businesses started to close down, joblessness became a norm, everything was happening. But supplies decrease more than demand. Generally, hum kya samajhte hain? When demand declines, so inflation declines. But India mein ulta hua. When demand declined since corona, since demonetization, because businesses started to close down, more than that, supply declined. Because that lockdown led to large number of businesses going out of production. Plus, Ukraine war started, disrupting global supply chain, then Hamas war, then now Iran-Israel war. So these all are the reasons you have high inflation. So dar ye hai, with this Iran-Israel war, the chances is India will again witness the 2020-2021 inflation, which is very high. Wholesale mein to wo double digit chali gayi thi. There is a chances ki abhi aapko lagta hai inflation zyada hai, to wait karo 2-3 saal ka. फिर आपको पता लगेगा ये कितनी कम है. फाइन, ये सब मैंने आपको समझा दिया, पढ़ लेना यार, छोड़ो. हाउ वी कैन डील विद दिस, वी नो सिंपल तरीके होते हैं. यू कैन डील विद
What is monetary policy? Simple understanding, monetary policy simply means influencing the money in circulation. What is monetary policy? Simple statement. Influencing the money in circulation. Whether you increase it or decrease it, that's a different parameter. If you increase it, then it is expansionary monetary policy. If you decrease, then it is contractionary monetary policy, known as tight monetary policy. Clear? Hai? Now, what has happened? Ek aur fear jo hume dekhne ko mil raha hai, that right now, there's chances that America is likely to increase bank rates. Thoda main samjhata hu economics isme. What is happening is, you may be hearing this in current affairs, that there is a large number of money moving out of India, large number of Indians giving up Indian citizenship. Aur bhi parameters hain, par jo main parameter hai wo ye hai, America since 2008 mein America witnessed a severe economic crisis. And there's a fundamental rule of economic crisis. Whenever economic crisis come, people stop spending. Because they start saving, fearing a bad future. But in that process, they make sure that bad future will come. Economic kaise run karta hai? When demand is there, let's say you are demanding 40 pence and the supply is of 20 pence. So I am a producer. It will signal me, I can establish a new factory. Okay, wahan pe demand gap hai, I can bridge it. Ab ise reverse kar do. There is a supply of 40 pence and demand of 20 pence. Would I open a new factory or close the existing one? Close the existing one. So whenever there is a crisis, demand goes down. And when demand goes down, supply automatically goes down, leading to unemployment. Baat samajh mein aaya? Ab isko karne ke liye, isko bachane ke liye mujhe kya karna padega? I have to boost demand back. Kaise boost karunga? By giving money to the people. By having expansionary monetary policy. So since 2008, American Central Bank, known as Federal Reserves, is our Reserve Bank of India, they are known as Federal Reserves, or FEDs for short. FEDs have been doing something we call quantitative easing. QE. Quantitative easing. Quantitative easing is a unconventional expansionary monetary policy. Example, let's say there is a Bank of India. Bank of India comes to RBI and take loan from RBI at, say, for example, 4%. So RBI give money to bank at 4%. So of course, bank will give money to you. Maybe 6%. 4 se niche to de nahi sakti. Because 4 to wo khud hi le rahi hai. अब इफ आई इंक्रीज दिस, से फॉर एग्जांपल आरबीआई से 6% कर देगी, तो ये कितना हो जाएगा? 8%. सो लोन विल बिकम कॉस्टलियर. सो वुड यू टेक न्यू लोन और लीव लोन टेकिंग ऑप्शन? लीव इट. बात समझ आया? बट इन दिस केस क्वांटिटेटिव ईजिंग, आई वांट टू बूस्ट डिमांड. हाउ आई कैन बूस्ट डिमांड? बाय गिविंग मनी इन योर हैंड. एंड हाउ आई कैन डू दैट? बाय डिक्रीजिंग दिस. Let's say I make it 2%. So now what is the loan rate? 4%. So the loan will become cheaper. You will take more loan. What is quantitative easing? Quantitative easing mein I take central bank rate to near zero. So basically, the bank will give you a loan at virtually free. It will say, just take the money, don't pay me interest rate. Itna sasta ho jata hai loan. बात समझ में आई? अब क्वेश्चन ये है, वुड यू टेक दैट मनी? नहीं लोगे. क्यों नहीं लोगे? डिमांड ही नहीं है मार्केट में. आई एम अ बिजनेस होल्डर. वुड आई टेक अ मनी फ्रॉम एसबीआई विच इज फ्री ऑफ इंटरेस्ट? नो इंटरेस्ट आई हैव टू पे, ओनली द प्रिंसिपल आई हैव टू पे. वुड आई टेक दैट मनी फ्रॉम एसबीआई इफ नोबडी इज बाइंग माई शू, फॉर एग्जाम्पल? कभी नहीं. वट इज द पॉइंट ऑफ टेकिंग अ लोन व्हेन नोबडी विल बाय माई शूज? वट वुड आई डू विद प्रोडक्शन? दैट इज द थिंग कॉल्ड economic crisis. Economic crisis mein demand goes down, so nobody produces anything. For that, central bank try to reduce interest rate and they take it to near zero. That is what you call quantitative easing. It was going on in America since 2008. Now
अमेरिका और फेडरल रिजर्व ऑफ अमेरिका इज थिंकिंग ऑफ रिवर्सिंग दिस सिनेरियो, सो दे आर लाइकली टू इंक्रीज द सेंट्रल बैंक रेट्स. नाउ कंपेयर दिस, इंडिया में यू आर गेटिंग 4% फॉर मेकिंग अ सेविंग्स, इन्वेस्टमेंट में आपका रिटर्न कितना आ रहा है 4. इफ सेंट्रल बैंक ऑफ अमेरिका रेजेस द इंटरेस्ट रेट्स तो सेविंग इंटरेस्ट रेट विल ऑल्सो इंक्रीज. अमेरिका में यू विल गेट, तो आप कहां इन्वेस्ट करना पसंद करोगे? अमेरिका में. लार्ज नंबर ऑफ इंडियंस एंड फॉरनर्स दे केम टू इंडिया बिकॉज अमेरिका में आपको मिल रहा था 0.01, इंडिया में आपको मिल रहा है, तो दे फ्लोट फ्रॉम अमेरिका टू इंडिया. बट नाउ व्हेन अमेरिकन सेंट्रल बैंक इज रेजिंग इंटरेस्ट दे विल अगेन फ्लोट बैक फ्रॉम इंडिया टू अमेरिका, और इससे क्या होगा, रुपी विल फर्दर डेप्रिशिएट. लिंक समझ में आया? प्रीलिम्स के लिए बता रहा हूं सारा मैं, प्रीलिम्स में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं. समझ में आया सबको? क्वांटिटेटिव ईजिंग इज हैपनिंग, तो इन द पीपल हु वर अराउंड द वर्ल्ड हु वर इन अमेरिकन दे इन्वेस्टेड इन इंडिया बिकॉज इंडिया में दे वर गेटिंग अट्रैक्टिव रिटर्न्स, अमेरिका में दे वर नॉट गेटिंग अट्रैक्टिव रिटर्न्स. नाउ द सिचुएशन इज अबाउट टू रिवर्स, दे आर दे विल इंक्रीज इंटरेस्ट रेट. So the people who have made investment in India will take investment from India to America. अब investment ले जाने का मतलब क्या है? रुपी में तो ले जा नहीं पाओगे, तो you will take money out of India in rupee, then convert that into dollars, and then will take dollar to America. So the demand of dollar will increase or decrease? Increase. So the price of dollar will increase or decrease? Increase. In terms of currency exchange, rupee will decline or increase? Decline. समझ में आया depreciation कैसे काम कर रहा है? इसीलिए right now India में rupees are at around 80. और chances हैं, if US Federal increases their interest rate, there will be flight of capital. It may touch 100 also. अब इसको import export में एक बार link कर लेते हैं. When rupee will decline, so our exports will become cheaper. और कॉस्टलियर, मतलब एक्सपोर्ट विल इंक्रीज और डिक्रीज. लेट से $1, कंफ्यूज मत होइए, $1 इज इक्वल्स टू में 60 रुपीज राइट नाउ. लेट से अब एज आई टोल्ड यू अमेरिका विल रेट इंटरेस्ट रेट, तो पीपल विल फ्लो फ्रॉम इंडिया टू अमेरिका, दे विल कन्वर्ट रुपी फॉर डॉलर, तो ऑब्वियसली बात है द डॉलर विल बिकम कॉस्टलियर, यानी कि यू विल टेक 120 रुपीज. जब भी यूपीएससी में क्वेश्चन आए एंड यू आर फाइंडिंग इट हार्ड टू एक्सचेंज सिस्टम, क्योंकि प्रॉब्लम हो जाता है इसमें दोनों करेंसी है, आई वुड सजेस्ट कीप वन ऑफ द करेंसी एज अ कमोडिटी. आसान हो जाएगा. जब भी आपको समझने में प्रॉब्लम आ रही हो, दोनों करेंसी में से एक को क्या रख देना, कमोडिटी बना लेना. ये समझ लेना डॉलर नाम का पेन है कोई, फिर आपको समझने में आसान हो जाएगा. इस पेन की कीमत थी 60 रुपए जब इसकी डिमांड कम थी. पेन की डिमांड बढ़ता है तो प्राइस क्या होता है, बढ़ जाता है. तो उसी डॉलर पेन की कीमत क्या हो जाएगी, 120. ठीक है, अब इसे आप अमेरिका की तरफ से देखिए. मैं एक डॉलर में पहले 60 रुपए लेता था, अब मैं एक डॉलर में कितने रुपए ले सकता हूँ? इंडिया में जो सामान है वो रुपए में है डॉलर में? रुपए में है. तो मैं ज्यादा सामान खरीद सकता हूँ या कम? तो एक्सपोर्ट बढ़ा या घटा? बढ़ गया. घटा कौन बोला? बढ़ गया. समझ में आया नहीं आया दोबारा बताऊं? आ गया ना. इंपोर्ट्स एक्सपोर्ट, हाँ बिल्कुल सही, एक्सपोर्ट्स हमारे चीपर हो जाएंगे अमेरिकन पर्सपेक्टिव से. हमारा पर्सपेक्टिव नहीं है, अमेरिकन के लिए इंडिया का सामान सस्ता हो जाएगा, हमारे लिए अमेरिका का सामान महंगा हो जाएगा. इसलिए इंडिया को होगा इंपोर्टेड इन्फ्लेशन, अमेरिका को होगा इंपोर्टेड डिफ्लेशन. समझ में आया सबको? तो दिस इज लाइकली टू हैपन, दैट्स व्हाई इट वाज इन न्यूज. ठीक है, तो प्रीलिम्स में ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो प्लीज रिमेम्बर दिस. अब जल्दी से देख लेते हैं टाइप्स ऑफ इंडेसेस, अ क्विक ओवरव्यू. पहला है हमारा, नहीं एससीएस आस, कैंट वी फिक्स रुपी? वी कैन नॉट, बिकॉज बिफोर 1992 वी वर हैविंग समथिंग नोन एज फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम इन विच द सेंट्रल बैंक आर्टिफिशियली फिक्सेस एक्सचेंज रेट. वो कहता है ₹1 इक्वल्स टू में $60 लेना है तो लो वरना चलते बनो. बट दैट कैन हैपन इन अ क्लोज्ड इकोनॉमी. नाउ वी आर इन अ ओपन इकोनॉमिक सेटअप. रिमेंबर न्यू लिबरल रिफॉर्म 1990s से
अंडर दिस एवरीथिंग इज डिटरमाइंड बाय डिमांड एंड सप्लाई. सो रुपी वैल्यू, जैसे मैंने यहाँ पे समझाया था, डॉलर वैल्यू विल फ्लक्चुएट डिपेंड अपॉन डिमांड एंड सप्लाई. बट आरबीआई एक लिमिट रखता है जिसे हम बोलते हैं डर्टी पैगिंग या फिर डर्टी फ्लोट. एक होता है फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट. फ्लोटिंग मतलब द वैल्यू और द करेंसी एक्सचेंज विल बी डिटरमाइंड बाय डिमांड एंड सप्लाई. एक होता है फिक्स्ड, इन विच सेंट्रल बैंक आर्टिफिशियली फिक्सेस. एक होता है डर्टी फ्लोटिंग. डर्टी फ्लोटिंग मतलब सेंट्रल बैंक कीप्स अ लिमिट इन माइंड दैट द रुपी I will allow to fluctuate on demand and supply basis between 62. If it goes beyond 120, I will intervene. If it goes beyond less than 60, I will again intervene. Because I have to balance import-export drama. This is what you call dirty floating. Maximum RBI itna kar sakta hai. Lekin uske liye RBI pe bahut sare dollars hone chahiye. Same logic lage, dollar pen ka naam hai. Pen ki demand badh rahi hai. Toh main kya badha sakta hun? Supply. Supply badhaunga toh pen ka price फिर कम हो जाएगा. इफ पीपल आस्क मोर डॉलर टू गो आउट ऑफ इंडिया, इफ आरबीआई पुशेस डॉलर इन द इकोनॉमी, देन व्हाट विल हैपन? द डॉलर प्राइसेस विल गो डाउन और द करेंसी विल अगेन कम बैक. पर उसके लिए मेरे पे डॉलर होना भी चाहिए, क्योंकि मैं डॉलर बनाता नहीं. डॉलर कौन बनाता है? अमेरिका. अमेरिका ये गेम कर सकता है बिकॉज इट इज ओन करेंसी. हमारे केस में प्रॉब्लम है बिकॉज वी मस्ट हैव डॉलर्स इन रिजर्व्स. That is what you call foreign exchange reserve or short forex. Clear hai yahan tak? Chaliye fine. So WPI. WPI mein this all is prelims level, very important thing. Please remember. WPI is a weighted average. Weighted average kya hota hai? You have a commodity, you multiply by a factor and then you make an average. That is called weighted average. So it is a weighted average of a selection of goods. Means all the goods in the economy are not covered. Selective goods are covered under WPI. It's an average change, weighted average change in the selection of goods at wholesale. That is, it excludes. Kyunki sales tax kab aayega? Jab sale karoge. It's wholesale level. Means this is the price received by a retailer. आपका होता है ना, generally क्या होता है, producer से, wholesaler से, retailer से, customer, normal chain में. So wholesaler level पे जो inflation मिलेगी इसे, when a retailer will go to a wholesaler to buy something, the change of prices he will receive is known as WPI. The price change that you will receive when you are buying from a retailer is known as CPI, consumer price inflation या index. Clear? अब जल्दी से देख लेते हैं इसमें क्या है. यू हैव टू रिमेंबर दिस फॉर प्रीलिम्स पर्पस. इट इज पब्लिश्ड बाय, ये याद रखना है, इट इज पब्लिश्ड बाय ऑफिस ऑफ इकोनॉमिक एडवाइजर, DPIIT, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स. DPIIT पब्लिशेस, DPIIT ऑफिस पब्लिशेस दिस. प्लस DPIIT इज द नोडल बॉडी फॉर स्टार्टअप इंडिया एज वेल एज FDI, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट. तो DPIIT तो बोला मैंने. हाँ हाँ, पूछ रहे हो, बता रहे हो, अच्छा ठीक है, मतलब बता रहे हो. यस, वही मैंने, DPIIT इज अ नोडल बॉडी फॉर FDI, स्टार्टअप्स एज वेल एज WPI. ठीक है, प्लीज रिमेंबर, इट्स अ नोडल बॉडी हियर एंड इट कम्स अंडर मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स. फाइनेंस में नहीं आती है, इट कम्स अंडर मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स. प्लीज रिमेंबर दिस. द बेस ईयर इज, सो फ्यू थिंग्स यू हैव टू रिमेंबर. पहला, इट हैज सम नंबर ऑफ गुड्स. It does not cover entire economy. It covers only selected goods. Second, it is published by Office of Economic Advisor, DPIIT, and it is, the base year is 11-12. Wait, jaldi se dekh lo. Do not remember the articles. Bas ye yaad rakhna hai aapko. But maine reference ke liye likh diya hai. You have primary articles, ye jo bhi drama hote hain. Fuel and power, manufactured good. To dekhi percentage wise sabse zyada kaun hai? Manufactured good. So please remember, in WPI, the largest weightage is given to manufactured goods, then primary articles, then fuel and power. नीचे वो कौन से नंबर पे है? Food index. ये second नंबर पे आ गया. तो सबसे ज्यादा है manufactured goods. उसके बाद
फूड इंडेक्स एंड देन थर्ड नंबर पे प्राइमरी आर्टिकल लास्ट. बस ये याद रखना है, डू नॉट रिमेम्बर ये परसेंटेज वर्सेस कुछ मत याद रखिए. बस याद रखिए देयर आर फोर कंपोनेंट एंड व्हाट इज देयर क्रोनोलॉजी, सिंपली. क्लियर? चलिए, सर्विसेज इसमें नहीं आती, ये चीजें मैं आपको बताना चाह रहा हूँ. डब्ल्यूपीआई में आपका रिटेल की तरफ नहीं है तो इसमें सर्विसेज नहीं आएगा और इसमें सेल्स टैक्स वगैरह भी नहीं आता है, प्लस इसमें कमोडिटी लिमिटेड है. ठीक है, अब आते हैं सीपीआई. नहीं, उसका वेटेज ज्यादा है कैलकुलेशन में. वेटेड एवरेज होता है ना, जैसे कमोडिटी एक्स मल्टीप्लाई बाय द फैक्टर, फिर प्लस करके कमोडिटी वाई मल्टीप्लाई बाय द फैक्टर, ऐसे करके करते हैं ना, फिर एवरेज निकालते हैं. इसे बोलते हैं वेटेड एवरेज. तो जिस फैक्टर से हम मल्टीप्लाई करने वाले हैं उस, वो है वेटेज. तो सबसे ज्यादा वेटेज किसे मिलेगी? मैन्युफैक्चर्ड गुड को, फिर फूड इंडेक्स, फिर प्राइमरी आर्टिकल्स एंड देन लास्ट में फ्यूल. ठीक है, प्लीज रिमेंबर. अब जल्दी से सीपीआई देखते हैं. इट इज द लेवल और द प्राइस चेंज और द इन्फ्लेशन दैट इज बॉर्न बाय अ इंडिविजुअल. इसमें दोनों आएगा. इट हैज, तो दिस डिफरेंस याद रखिएगा, WPI में ओनली गुड्स, CPI में गुड्स प्लस सर्विसेस. एंड दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ऑल CPI हैज, सबका अलग अलग है. WPI का तो एक ही बेस ईयर है 2011-12, इसमें हर CPI का अलग बेस ईयर है. कौन कौन सी CPI है? चार CPI होती है मेन. CPI इंडस्ट्रियल वर्कर, एंड कौन पब्लिश करता है ये भी आपको याद रखना पड़ेगा प्रीलिम्स के लिए, मिनिस्ट्री ऑफ लेबर. सो इंडस्ट्रियल वर्कर, एग्रीकल्चरल लेबरर, रूरल लेबरर, दिस ऑल थ्री आर पब्लिश्ड बाय मिनिस्ट्री ऑफ लेबर. अर्बन नॉन मैनुअल एम्प्लॉय इज पब्लिश्ड बाय मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक. ये आएंगे मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और ये है मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स. ठीक है, इसमें ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इसका इस्तेमाल करता है आपका RBI अपने मॉनेटरी पॉलिसी के लिए, इसका इस्तेमाल करता है पे कमीशन सरकारी एम्प्लॉयज की सैलरी चेंज करने के लिए, और इसी का इस्तेमाल होता है इकोनॉमिक सर्वे में, एक्सपेंडिचर सर्वे में. क्लियर? आउट ऑफ दीज फोर, दिस इज यूज्ड बाय पे कमीशन फॉर रिवाइजिंग द सैलरीज ऑफ द एम्प्लॉयज ऑफ द गवर्नमेंट. इट इज यूज्ड बाय एक्सपेंडिचर सर्वे. इट इज यूज बाय RBI फॉर मॉनेटरी पॉलिसी पर्पसेस. सो आउट ऑफ ऑल दीज द मोस्ट इंपॉर्टेंट वन इज इंडस्ट्रियल वर्कर. क्लियर? अब दिस इज द न्यू CPI. हु पब्लिशेस CPI? प्लीज रिमेंबर, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन, अर्लियर नोन एज सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन CSO, नाउ नोन एज NSO. इट कम्स अंडर मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स. So WPI is published by Ministry of Commerce. CPI is published by Ministry of Statistics. ठीक है, base year सबका same है. Base year is 11-12. This is new CPI series and it has these components. इसमें भी आपको trend याद रखना है. यहां देखते हैं, इस वाले पेज पे देखिए. These are the components. Percentage याद मत रखिएगा. Only remember what is the component and what is the क्रोनोलॉजी, कौन ज्यादा है कौन कम है. तो द हाईएस्ट वन इज फूड एंड बेवरेजेस, ऑब्वियसली बात है, चकना और दारू दोनों बहुत सबसे इंपॉर्टेंट है हमारे लिए. तो सबसे ज्यादा वेटेज हमने किसको दिया? चकना दारू को. ठीक है, दैट इज फूड एंड बेवरेजेस हैज द हाईएस्ट वेटेज इन अर्बन रूरल एंड कंबाइंड. तो अर्बन रूरल कंबाइंड तीनों में द हाईएस्ट वेटेज गोज टू फूड एंड बेवरेज. नेक्स्ट है मिसलेनियस ग्रुप. मिसलेनियस में द अदर एलिमेंट सर्विस वगैरह मिला के, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है. इन रूरल हाउसिंग इज नॉट काउंटेड इन CPI. प्लीज रिमेंबर दिस, हाउसिंग इज नॉट अ पार्ट ऑफ रूरल CPI बिकॉज रूरल एरिया में हाउसिंग इज नॉट अ प्रॉब्लम, क्वालिटी ऑफ हाउसिंग इज अ प्रॉब्लम. वहां पे यू दे सफिशियंट लैंड, यू कैन हैव स्लम बना, वो कहते हैं झोपड़ी बना लोगे. अर्बन में लैंड का प्रॉब्लम रहता है. अर्बन एरियाज में यू हैव अ प्रॉब्लम ऑफ लैंड, रूरल एरियाज में डोंट हैव अ प्रॉब्लम ऑफ लैंड, यू हैव अ प्रॉब्लम ऑफ पक्का घर, पक्का हाउस. पक्का हाउस अवेलेबिलिटी इज वीक, बट लैंड होता है, नहीं होगा तो फॉरेस्ट इतने पड़े हैं, कहीं भी चले जाओ ट्राइबल बन जाओ. लेकिन अर्बन एरियाज में यू मस्ट हैव अ लैंड. सो अर्बन एरिया हैज द प्रॉब्लम ऑफ स्लम्स, एंड अर्बन एरिया में वी काउंट
हाउसिंग एज अ फैक्टर ऑफ सीपीआई. ये चेंज याद रखना कि सीपीआई रूरल में हाउसिंग नहीं आता है, वेट इज सेम है. सबसे ज्यादा फूड एंड बेवरेज, नेक्स्ट मिसलेनियस, थर्ड हाउसिंग, देन फ्यूल एंड लाइट, क्लोथिंग एंड फुटवेयर, लास्ट में पैन, टबैको एंड इंटॉक्सिकेंट्स. सो दिस इज अ क्रोनोलॉजी फ्रॉम इंक्रीजिंग टू डिक्रीजिंग. इट इज सेम फॉर एवरीथिंग. परसेंटेज में वेरी कोई नहीं पूछने वाला परसेंटेज. जस्ट रिमेंबर दिस इज द क्रोनोलॉजी. और एक पॉइंट आपको याद रखना है, हाउसिंग इज नॉट द पार्ट ऑफ रूरल सीपीआई. ठीक है, दिस इज व्हाट यू हैव. बाकी ये मैंने आपको बताई दिया दोनों में डिफरेंस क्या है, खुद पढ़ लेना, हो गया हमारा. चलिए फाइन, जल्दी करते हैं. तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज वी हैव इज रिस्पेक्ट टू रीरा. रीरा इज गवर्न्ड बाय मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स. मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स इज कैरिंग आउट एन असेसमेंट ऑफ रीरा. तो असेसमेंट जब आ जाएगा तब हमें पता लगेगा कि उन्हें क्या मिलता है. फिलहाल समझ लेते हैं. तो पहला क्वेश्चन, वाई रीरा. रीरा मीन्स रियल इस्टेट रेगुलेशन एक्ट. वाई इट वॉज ब्रॉट? इट वॉज ब्रॉट बिकॉज देयर इज अ पर्टिकुलर प्रॉब्लम इन रियल इस्टेट. व्हेन आई बिल्डर्स, आपको पता है, दे स्टार्ट रिसेंटली सुपर टेक टावर्स वर डिमोलिश, आपको पता होगा नोएडा वाले. ठीक है, वाई इट हैपन? बिकॉज देयर इज अ प्रॉब्लम विद बिल्डर्स. व्हाट दे डू इज दे स्टार्ट अ प्रोजेक्ट साइट एंड देयर इज अ रूल, इफ यू इन्वेस्ट अर्ली यू गेट अ चीपर फ्लैट. अगर आप कंस्ट्रक्टिंग फेज में, मान लेते हैं आई जस्ट परचेज अ साइट, आई विल पुट अ बोर्ड कि आई एम अबाउट टू कंस्ट्रक्ट अ बिल्डिंग हियर. इफ यू बाय एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम यू मे गेट द फ्लैट एट अराउंड 50% ऑफ द कॉस्ट. अगर 1 crore का है तो 50 lakh में उसको मिल जाएगा. बट फिर डिलीवरी वही 5-6 साल बाद होती है. एडवांटेज होता है, इट्स अ काइंड ऑफ इन्वेस्टमेंट. भाई 6 साल में 50% रिटर्न इज अ वेरी हाई. ठीक है, क्लियर दिस मच? व्हाट इज द प्रॉब्लम? बिल्डर्स क्या करते हैं, दे स्टार्ट वन साइट, दे टेक प्री बुकिंग अमाउंट्स विच इज अराउंड 40-50% ऑफ द कॉस्ट एंड देन दे यूज दैट अमाउंट टू बाय अ न्यू साइट. उस साइड पे बिल्डिंग नहीं बनाते, दूसरी साइड खरीद लेते हैं एंड देन फिर वहां से फंड आता है, उसे तीसरी साइड खरीद लेते हैं और फिर वो फंड का खेल खेलते हैं, यहां से वहां, वहां से यहां. इस चक्कर में क्या होता है, ऑफन यू डू नॉट गेट प्रोजेक्ट्स. इसलिए आप देखिए जो बिल्डिंग प्रोजेक्ट्स होते हैं दे गेट डिलेड फॉर इयर्स. टू डील विद दिस प्रॉब्लम द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, मोदी गवर्नमेंट, इन 2016 ब्रॉट अ लॉ, वेरी गुड लॉ, रियल इस्टेट रेगुलेशन एक्ट. अंडर दिस जल्दी से देखते हैं क्या प्रोविजन है. पहला, there is a compulsion that developers must ensure timely construction delivery. If you do not receive your product on time, you are entitled for full refund with interest. Under this law, if you do not receive your flat at the commitment time, then you are entitled for entire amount that you have paid with interest for the time you have paid. Second point, the penalty on the builder. Ek to aapka paisa dena hi dena hai. Plus that person may have to incur a penalty up to 3-10% of the project cost or up to 3 years in jail. So it also have a penal provisions. Plus the 70% of the collected amount must be put in a, ye word yaad rakhiyega, escrow. Escrow account is a type of account created under RERA in which you have to put jitna paisa builder receive karega उसका 70% मनी कहां जाएगा, एस्क्रो अकाउंट में. एंड द एक्सपेंडिचर फ्रॉम दिस अकाउंट कैन बी मेड ओनली फॉर, वही प्रॉब्लम जो मैंने कहा था, उसका सॉल्यूशन है ये. यहां से पैसा लिया, दूसरी साइड खरीद ली, नहीं, 70% पैसा आपको इसी साइड में लगाना ही पड़ेगा. रिमेनिंग पैसा का आप पे फ्लेक्सिबिलिटी है दैट यू कैन यूज एज पर द पर्पस, बट एटलीस्ट 70% ऑफ मनी शैल गो टू दैट प्रोजेक्ट. लास्ट, द डेवलपर मस्ट रिसीव. अभी क्या करते हैं, कोई क्लियरेंस नहीं मिलता उन्हें, दे बाय अ साइट और बेचना शुरू कर देते हैं. दे हैव नो फायर एनओसी. फायर एनओसी मिलता आफ्टर कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग. दे हैव नो लिफ्ट लाइसेंस, दे हैव नो इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन, नो वाटर कनेक्शन. दिस आर सेलिंग हाउसेस. देन उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी का ड्रामा झेलो, मीटर नहीं लगा, बिल्डिंग दे दी है. ठीक है, फायर एनओसी नहीं है तो कुछ क्लियरेंसेस नहीं मिल रहे. दीज प्रॉब्लम्स यू विटनेस आफ्टर टेकिंग पोजेशन ऑफ द हाउस. घर मिल जाता है, उसके साथ प्रॉब्लम साथ में मिलती है. तो टू डील विद दैट प्रॉब्लम द नाउ द लॉ सेज दिस हैज बीन अ वेरी बिग प्रॉब्लम. बहुत कुछ साइट्स के साथ ऐसा हुआ है. यू गेट अ क्लियरेंस फॉर 10 फ्लोर्स, यू मेक 15-20 फ्लोर्स. पैसे वैसे खिला देते हैं, बाद में देखेंगे, जिसको देखना दिखता रहेगा.
this is a problem. To deal with this problem is now you have to register a project with RERA. RERA will issue a number. So if somebody is selling you a house, a penthouse on 20th floor, you can verify ki 20th floor bana bhi sakte the ya nahi. You can take that RERA number, go to RERA office and you can verify all the claims made by the builder. Jispe NOC hai, nahi hai. Koi site pe dispute hai, nahi hai. Jo buildings usne banayi hai, ki itni hi banni thi ya jyada bana raha hai wo. You can verify these information. So it's a good provision. Clear sabko? All real estate project must be registered and you can verify all the claim made by the builder by going to RERA, which shall act as a complaint authority. It will resolve dispute if you have any. What are the limitations? As you can see, it does not cover completely stalled or ongoing. Of course, this law apply from prospective effect, not retrospective. मतलब जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं कंप्लीट हो गए हैं 2016 से पहले नन ऑफ देम आर कवर्ड द प्रोजेक्ट्स आफ्टर 2016 व्हिच स्टार्ट्स अ न्यू आर कवर्ड तो राइट नाउ अराउंड 80% ऑफ प्रोजेक्ट राइट नाउ गोइंग आर नॉट कवर्ड तो ये सारे प्रोजेक्ट 16 में पहले स्टार्ट हुए थे क्लियर है दिस मच नेक्स्ट इट डज नॉट कवर लेस देन 500 स्क्वायर मीटर ठीक है इतना बड़ा कोई बहुत बड़ा पॉइंट नहीं है ये पर ये पॉइंट जेन्युइन है थोड़ा सा This is a point from the developers because they say government takes extraordinary time to give approvals. We apply for example, environment clearance, this clearance, that clearance. You take extraordinary time. So the project will delay it, not because we are delaying it, but because you delays it. And then you penalize us. You should make your penalty also. ठीक है? पर ये है नहीं अभी देखते हैं क्या होता है. Plus, last criticism of the law. It has nothing about ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इन एवरी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट इन इंडिया द बिगेस्ट प्रॉब्लम इज लैंड एक्विजिशन इंडिया में लैंड टाइटल्स आर नॉट क्लियर व्हाई बिकॉज यू नो ब्रिटिशर्स केम बिफोर दैट यू हैड मुगल्स मुगल हैड द सिस्टम नोन एज मनसबदारी एंड जागीरदारी मनसबदारी मीन्स प्रॉपर्टी अकॉर्डिंग टू रैंक सो यू आर फॉर एग्जाम्पल अ ब्रिगेडियर रैंक इन मुगल एम्पायर So you will get accordingly a village, two village, three village. So Mughals, what they used to do? They used to give two kind of properties. Ek to hoti thi according to rank. Jo system aaj bhi hai. For example, you are SP of a district. To jo aapka office or bungalow hota hai, wo kya hai? Ek mansabdari hai. You have that bungalow because of your rank. The person who will come after you will enjoy that facilities. So these facilities are according to rank. That is what you call mansabdari. Then next is jagirdari. The kings used to be very happy. They used to give property to the person. आपने बहुत अच्छा काम किया, लो रख लो ये village. These system were basically abolished by people after Mughal, known as ijardari. Ijardari में क्या होता है? Whosoever will give the highest bid will get the land. ये क्यों करा गया था? Because majority of nawabs, nawab of Hyderabad, nawab of Bengal, this and that, they were under Mughal Empire. They got this land under jagirdari ye jagirdari mein unhe mila tha hyderabad nizam of hyderabad got this land under jagirdari when the central king became weak you embezzled the property jab mughal empire kamzor ho gaya to jitne regional governors the wo raja ban gaye ab aap khud raja bane ho kisse jagirdari se to kya aap use chalaoge kabhi nahi to aap naya system laaye naam hai ijardari जो व्यक्ति ज्यादा बिड लगाएगा उसे राइट टू कलेक्ट रेवेन्यू मिल जाएगा और वो भी परमानेंट नहीं है मैं उसे रिवाइज करूंगा हर 3-4 साल में मतलब एक एरिया पे एक व्यक्ति 2-3 साल से ज्यादा होगा ही नहीं और होगा नहीं तो राजा कैसे बनेगा दिस सिस्टम वॉज कंटिन्यूड बाय द ब्रिटिशर्स पर्टिकुलरली वैरन हेस्टिंग्स इजारदारी इट वॉज रिप्लेस्ड बाय ब्रिटिशर्स लेटर ऑन नोन एज परमानेंट सेटलमेंट तो क्रोनोलॉजी क्लियर है मनसबदारी जागीरदारी टू इजारदारी इजारदारी टू परमानेंट सेटलमेंट एंड परमानेंट सेटलमेंट क्रिएटेड जमींदार एंड जमींदार आर नोटोरियस फॉर नॉट कीपिंग रिकॉर्ड्स व्हाट दे डिड इज दे डिमोलिश्ड रिकॉर्ड्स आपके नाम पे प्रॉपर्टी थी मान लेते मुगल एम्पायर के टाइम पे वो ब्रिटिश एम्पायर में भी चली अब जमींदार यूज टू कैप्चर प्रॉपर्टी मैंने पता तरीका क्या था गिव अ लोन एंड द इंटरेस्ट ऑन लोन विल बी मोर देन द प्रिंसिपल तो 2-3 साल में क्या होगा यू हैव टू गिव द जर जोरू और जमीन
अल्टीमेटली व्हाट विल हैपन, आई विल एम्बेजल योर प्रॉपर्टी. दैट्स हाउ जमींदार अक्यूमुलेटेड वेल्थ. व्हेन इंडिया वाज अबाउट टू गेट इंडिपेंडेंस दे डिस्ट्रॉयड रिकॉर्ड. जितने रिकॉर्ड जमींदारों पे थे, जैसे उन्हें पता लगा देश आजाद होने वाला है, दे स्टार्टेड डिस्ट्रॉइंग रिकॉर्ड्स. इसलिए इंडिया में 90% ऑफ लैंड टाइटल्स आर नॉट क्लियर. आप ट्रेस ही नहीं कर सकते कि एक्चुअल किसने लिया था. एंड इसलिए इंडिया में लैंड टाइटल डिस्प्यूट इज द मेजॉरिटी ऑफ द डिस्प्यूट इन द कोर्ट ऑफ लॉ. ये लिमिटेशन है इस कानून की. ये कानून लैंड टाइटल और डीड के केस में कुछ नहीं करता. कई बार क्या होता है, यू बाय अ प्रॉपर्टी, अगले दिन कोई और आके कहता है ये मेरा लैंड है, तुम्हें किसने बेच दिया पता नहीं. यार लोगों ने ताजमहल पीसा वीसा सब बेचा हुआ है, आपको पता है ना. लोगों ने क्या नहीं बेचा है इस दुनिया में. दे हैव लिटरली सोल्ड आईफिल टावर से लेकर सब कुछ बेच चुके हैं एक बार. ठीक है, कमाल के लोग रहे हैं दुनिया में, ऐसी बात नहीं है. तो दिस इज द बिगेस्ट कंसर्न. टू डील विद दिस कंसर्न इन 2013 द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ब्रॉट अ लॉ, very important law, land acquisition resettlement rehabilitation and resettlement act, short form LAR act. under this law, because British time pe pyara sa kanun tha jiska naam tha, under this British government can acquire land for of what is public purpose, ye define nahi tha. to matlab British government ka jab man kara jaise man kara jisse se property chheen li. So they embezzled property at will. To deal with this drama, we brought this law. Ab ye law bada pyara dekh lete jaldi se. Under this law, the word public purpose is clearly defined. This project means public purpose, this project means public purpose. Clearly defined. Plus, you require approval of 80% people for private projects, 70% people for public projects. Minimum, this is the approval requirement. Plus, you have to carry out SIA. इस टर्म को prelims के लिए याद रखना. What is social impact assessment? It's a legal condition under LARR to assess the social impact of a developmental project. कोई भी developmental project है, चाहे linear हो चाहे non-linear. Linear मतलब highways, roadways, expressways, चाहे वैसे हो, चाहे building हो, चाहे dam हो. For these projects, if government acquires land or some private contractor acquire land that is 80% consent, then they must carry out social impact assessment to understand how this project will impact everyone's livelihood. Clear hai? Last point, compensation. The compensation shall be 4 times the market price in rural, 2 times the market price in urban. Plus, one time payment to artisan, small trader, fisherman, matlab basically anyone whose livelihood will be impacted. The process kya hua, main process samjhata hu. You want to make a, for example, a real estate project. You want to make a housing complex. For that you need land first. For that under this law now, you require approval of 80% of the people. Jitne bhi log wahan rehte hain, 80% people. You will take approval, then you will conduct social impact assessment. Under social impact assessment, you will understand how this project will impact everyone. Then you will give 4 times in rural, 2 times in urban, the market price to the person involved. Plus, you will give 1 time payment to everyone who is impacted by your project, even if they do not have land there. Even if they do not have, जैसे आपने देखा societies के बाहर press वाले होते हैं वगैरह, ऐसे लोगों को एक time payment करना पड़ेगा. सुनने में बहुत अच्छा लग रहा है, but this law has created highly restrictive conditions. इतनी बुरी condition है कि इस condition को fulfill करना virtually impossible बन रहा है. Right now acquiring land has become very hard. पर सरकार तो सरकार है, they found a solution, very good solution, and the solution is very simple solution. What the government does is, इसके साथ एक और कानून है जिसका नाम आपको पता ही होगा शायद, आपका पैसा एक्ट, पंचायत एक्सटेंशन टू शेड्यूल्ड एरियाज एक्ट. प्लस आपको पता ही है 73rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट. अंडर दिस यू हैव समथिंग कॉल्ड ग्राम सभास. देखिए शहरों में वैसे भी लैंड बचा नहीं है, फॉरेस्ट का लैंड आप ले नहीं सकते बिकॉज दैट इज प्रोटेक्टेड इन द फॉरेस्ट एक्ट एंड एनवायरमेंट कंजर्वेशन एक्ट. तो फॉरेस्ट लैंड आप ले नहीं सकते, विच इज अराउंड 25% ऑफ द इंडियाज लैंड मास. अर्बन एरियाज में ऑलरेडी लैंड है नहीं, तो बचा कहां?
रूरल में बचा, तो लैंड आपको लेना सिर्फ रूरल से ही पड़ेगा। एंड लेने के लिए तरीका क्या है, फर्स्ट क्लासिफाई दैट एरिया फ्रॉम रूरल टू अर्बन, पेपर्स में उसे बदल दो, है गांव पर उसे दिल्ली शहर घोषित कर दो। इससे फायदा क्या होगा, वंस यू क्लासिफाई सम एरिया फ्रॉम रूरल टू अर्बन, इट गोज आउट फ्रॉम पैसा एक्ट, इट गोज आउट फ्रॉम फॉरेस्ट एक्ट, इट गोज आउट फ्रॉम 73rd अमेंडमेंट, एंड देन यू एक्वायर लैंड, एंड एनीवन हु प्रोटेस्ट यू पुट देम बिहाइंड बार्स कॉलिंग देम नक्सल्स। दीज आर नॉट माई वर्ड, दीज आर द वर्ड ऑफ ज़ाज़ा कमेटी, XA, XA. ज़ाज़ा कमेटी ऑन ट्राइबल्स, दे फाउंड आउट व्हाट द गवर्नमेंट डज इज, गवर्नमेंट कन्वर्ट अ रूरल एरिया इनटू अर्बन एरिया बाय नोटिफिकेशन, देयर बाय ब्रिंगिंग देम आउट ऑफ द पंचायती राज सिस्टम, डिमोलिशिंग पंचायती राज, देन एक्वायर प्रॉपर्टी बाय फोर्स एंड बाय सॉप्स। अगर आप गवर्नमेंट जॉब में है तो आपको धमकी दी जाएगी, नौकरी चाहिए ना बेटा, जल्दी साइन करो। जो गवर्नमेंट जॉब में नहीं है उन्हें अलग तरीके से प्रेशराइज किया जाएगा, यू विल गेट अप्रूवल, द प्रोजेक्ट विल स्टार्ट और इट विल नेवर स्टार्ट, and government will wait for 5 years, because under this law the project must start within 5 years. Pehle kya hota tha, government does not used to start project liya jayega, property will be taken for public purpose, project start nahi hoga, then that property will be given to private builders, because private builders usually do not borrow directly. So who borrows? Government borrows. Zaza committee highlighted, this dilutes the neutrality of the government. The government should be a neutral party between a builder and the property owner. Is case mein government kya ban gayi hai? Dalal ban gayi hai. It is basically buying property for private. But kya keh rahi hai? Public purpose. Isliye is kanun mein ek provision dala gaya. That is the last point, I believe. Yera. If the project does not start in 5 years, the land will go back to, ये अच्छा प्रोविजन है, इफ यू अक्वायर लैंड एंड यू कैन नॉट स्टार्ट अ प्रोजेक्ट विद इन 5 years, द लैंड विल गो बैक टू द ओरिजिनल ओनर। जितनी भी आपने पेमेंट वेमेंट करी वो भी गई, प्लस लैंड भी गया। एंड सो मोदी गवर्नमेंट वाज लाइक, ये कानून मुझे कतई पसंद नहीं है, एंड सो दे ट्राई टू ब्रिंग एन अमेंडमेंट, मोदी गवर्नमेंट ट्राई टू ब्रिंग एन अमेंडमेंट, दिस वॉज ब्रॉट एंड देन टेकन बैक। I told you Modi government has backed off only 2 times. एक बार इस amendment में और एक बार farm laws में। तो दोनों बार farmers ने ही मोदी government को पीछे हटने में मजबूर किया। बाकी students, student का कोई नहीं सुनता। Students हो गए आपके, government job वाले protest कर रहे हैं, उनकी कोई परवाह नहीं है। Why? वो गिने चुने से तो क्या protest करेंगे? ठीक है? Farmers is a bigger community. 70% of India's population depends on farming directly or indirectly. उनसे पंगा लेना मौत को दावत देने के बराबर है। ठीक है, सरकार की मौत जल्दी हो जाती है। ठीक है, सो LARR में इसमें क्या करा गया, कुछ पॉइंट करे गए। पहला, कंसेंट ऑफ 70% फॉर प्राइवेट एंड 80% फॉर प्राइवेट, 70% फॉर पब्लिक पर्पस प्रोजेक्ट आर नॉट रिक्वायर्ड फॉर दीज कैटेगरीज। अब इसमें एक प्यारी सी टर्म है, और ये देखो ये क्या होता है, ये व्हाट इज द सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर। Basically, if you put these 5 categories, इसका मतलब government can take land for virtually anything. ये इतनी vast categories हैं, rural infrastructure, कुछ भी हो सकता है। तो basically the thing is, if this amendment to hold, then basically you are killing the law. Now government can acquire land for any purpose, but government कह रही है हम सिर्फ अपने लिए ले रहे हैं, ये सारे public purposes हैं, लेकिन इसमें rural infrastructure का issue है, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर का इशू है। व्हाट आर दिस रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर, चलो ये तो ठीक पॉइंट है, हाउसिंग फॉर पुअर कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप गरीबों के लिए घर उन्हीं का जमीन लेके बना लो, ठीक है, वो चलेगा। अब वो इसमें लिखा है कि आप प्राइवेट हॉस्पिटल, एजुकेशन हॉस्पिटल बना लो, पब्लिक पर्पस कैसे हो गया, बाकी चीज इसमें सेम रहेंगी। हाँ, दूसरा सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट था, नाउ पीरियड स्पेसिफाइड फॉर सेटिंग अ प्रोजेक्ट ऑफ 5 years. ओरिजिनल लॉ क्या कहता है, इफ द प्रोजेक्ट डज नॉट स्टार्ट इन 5 years, इट गो बैक टू द ओरिजिनल ओनर। अंडर द अमेंडमेंट, इफ द प्रोजेक्ट डज नॉट स्टार्ट इन 5 years और द सेटिंग अप डेट, ये प्रोविजन देखिए बुरा नहीं है, बिकॉज एवरी प्रोजेक्ट कैन नॉट स्टार्ट इन 5 years.
बहुत से प्रोजेक्ट्स होते हैं, फॉर एग्जांपल पोर्ट, हाईवेज, हाईवेज तो नहीं, पोर्ट, एयरपोर्ट्स, उसमें बहुत टाइम लगता है. यू हैव टू टेक न्यूमरस अप्रूवल्स एंड दैट अप्रूवल इजिली टेक 5 years. सरकार बहुत तेजी से चलती है, आप सबको पता है, ठीक है. सो ये पॉइंट ठीक था कि कम से कम वो डेट रखो जो सेटिंग अपडेट है. मान लेते हैं एक पोर्ट प्रोजेक्ट है, पोर्ट के लिए द सेटिंग इयर्स इज 7. कम से कम 7 साल लग जाएंगे टू स्टार्ट द प्रोजेक्ट. उसमें आप 5 साल की लिमिट लगा के बैठे हुए, ठीक है. तो ये ठीक है प्रोविजन. पहला पॉइंट गड़बड़ था, द एक्सेप्शंस वर वेरी वास्ट एंड दे वर बेसिकली कवरिंग एनीथिंग. क्लियर है? मैं फिर रिपीट करता हूँ, यस दिस लॉ इज प्रॉब्लमैटिक, दिस लॉ इज टू स्ट्रॉन्ग. ये कुछ ज्यादा ही सख्त कानून बन गया है, बिकॉज यू हैव टू टेक द अप्रूवल ऑफ 80%. कितना मुश्किल है कुछ लोगों को भड़काना. कुछ लोगों को भड़का दो कि मैं तुम्हें ज्यादा पैसे दिलवाऊंगा. तो यस इट्स अ प्रॉब्लम, नो डाउट. 80% इज अ वेरी टफ कंडीशन, बट नॉनदलेस दिस काइंड ऑफ अमेंडमेंट इज ऑल्सो नॉट राइट. वी हैव टू अचीव समथिंग इन बिटवीन. क्लियर है? अब वो क्या बिटवीन है मुझे नहीं पता. चलो आई थिंक दिस वॉज द लास्ट थिंग. और ये कुछ देख लेना, क्रिटिसिज्म वगैरह खुद ही पढ़ लेना यार, थोड़ी मेहनत करा करो, ठीक है. चलो क्लियर है ऑल द. तो देयर वर 4 things वी हैव कवर्ड टुडे. इसमें प्रीलिम्स के पर्पस से 3rd वाली न्यूज इंपॉर्टेंट है, इंपोर्टेड इन्फ्लेशन WPI, CPI, बाकी सारी चीजें दे आर इंपॉर्टेंट फॉर प्रीलिम्स, बाकी मेंस के लिए ठीक है. चलिए, और हाँ, फर्स्ट न्यूज में आप स्टेशन याद रखना, नॉर्थ में कौन से हैं, साउथ में कौन से हैं, प्लीज रिमेंबर देम. चलिए, बाय बाय देन, वी विल मीट अगेन नेक्स्ट सैटरडे. बाय बाय. यस, वेरी वेलकम अश्विन, बाय बाय.